नमस्ते विद्यार्थी मित्रों, विषय हिंदी पाठ 7 हमारे पशु। आ पाठ में आपणे केटलाक पशुओं विषे समजूती मेळववानी छे। तो पशुओं केटलाक जंगली पशुओं होय अने केटलाक पालतू पशुओं होय। जंगली पशुओं कोण होय के जे जंगल में रहता होय ते जंगली प्राणीओ कहेवाय, जेम के सिंह, चीतो, दीपड़ो, हरण, शियाळ, वरु वगैरे जंगली प्राणीओ कहेवाय। तेवी ज रीते पालतू प्राणीओ कया कया कहेवाय? गाय, भैंस, बळद, बकरी, घेटा, बिलाड़ी वगैरे जे पालतू प्राणीओ कहेवाय। तेवी ज रीते आपणे आजे अहीं केटलाक प्राणीओना चित्र देखाय छे, तेनी खासियत शुं छे तेना विશે समजूती मेळववानी छे। अहीं केटलाक प्राणीओना चित्र छे। हाथी, वाघ, सिंह, गाय, हरण, बिलाड़ी, कूतरो, बळद, ऊंट, वांदरो, घोड़ो, ससलू, चीतो वगैरे प्राणीओ आपेला छे। हवे आ प्राणीओनी शुं खासियत छे जेना विશે आपणे समजूती मेळवीए। शेर जंगल का राजा है। शेर एटले शुं थाय? सिंह। सिंह जंगलनो राजा छे। हाथी सबसे बड़ा प्राणी है। એટલે હાથી सबसे एटले बधाथी, बड़ा एटले मोटू। हाथी बधाथी मोटू प्राणी छे। हाथीनुं शरीर केवुं होय छे? मोटू होय छे। हाथी सबसे बड़ा प्राणी है એટલે हाथी बधाथी मोटू प्राणी छे। बाघ, चीता तेज दौड़ते हैं એટલે વાઘ અને ચિત્તો તેજ એટલે ઝડપથી, વાઘ અને ચિત્તો ઝડપથી દોડે છે। ખરગોશ ડરપોક प्राणी है। ખરગોશ એટલે શું થાય? સસલું ડરપોક એટલે બીકણ प्राणी છે। સસલું બીકણ प्राणी છે। ગાય हमें दूध देती है। ગાય આપણને શું આપે છે? दूध આપે છે। हिरण घास खाता है। हरण शू खाय छे? घास खाय छे। घोड़ा सवारी के काम आता है। घोड़ो छे ते सवारी में उपयोगी बने छे। हवे आपणे एक जग्याएथी बीजी जग्या पर जवुं होय तो घोड़ा पर सवारी करी शकाय, तेथी घोड़ो सवारी में काम आवे छे। बैल खेती में उपयोगी है। बैल एटले शुं थाय? बळद। बळद आपणने कया काममां उपयोगी बने छे? खेतीना काममां। बळद खेती माटे उपयोगी छे। ऊंट रण का प्राणी है। ऊंट रणनु प्राणी छे। हवे रणमां लांबी मुसाफरी माटे कयुं प्राणी उपयोगी बने? ऊंट जे आपणने उपयोगी बने छे। એટલે ऊंट छे ते रणनु प्राणी कहेवाय। कुत्ता घर की चौकी करता है। कूतरो घरनी चौकी करे छे એટલે देखभाल राखे छे, घरनु ध्यान राखे छे। बिल्ली दूध पीती है। बिलाड़ी दूध पीवे छे। बंदर की पूंछ लंबी होती है। वांदरानी पूंछ लांबी होय छे। तो आ रीते विद्यार्थी मित्रों आ पाठनुं तमारे वांचन करवुं अने एक वखत नोटबुकमां सारा अक्षरे लखवुं अने आ पाठना अभ्यासनी समजूती आपणे आगळना विडियोमां जोईशुं।